आपको सर्दियों में जुकाम खांसी नहीं होगा, गला खराब होने का, खांसी जुकाम होने का भी चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। क्योंकि संतरे आंवला ये रेगुलर कंज्यूम करते हैं, तो क्या है, आप अपनी बॉडी को यूज टू बना रहे हो खट्टी चीजों को हैंडल करने के। क्योंकि क्या है, आप आंवले ले रहे हैं जी, विटामिन सी भर भर के ले रहे हैं, संतरे ले रहे हैं जी, है ना। हम कई बार देखते हैं, हम बहुत टाइम तक दही नहीं खाते हैं या खट्टी चीजें नहीं खाते हैं, फिर एकदम से कुछ खाते हैं तो हमारा गला खराब होना या फिर हमें खांसी होना, जुकाम होना बहुत जल्दी हो जाता है। तो इस आपको खांसी जुकाम से बचाएंगे और आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएंगे।